अस्सलाम वालेकुम, हेलो गाइस, कैसे हैं? ठीक ठाक। तो मैं पहुंच गया हूँ फाइनली रेवड़ी ग्राउंड। ये है पीछे रेवड़ी ग्राउंड और ये साथ में है रेवड़ी हाट पीछे जो आपको नज़र आ रहा है। तो आज डेट है 8 जनवरी 2021। तो अभी हम चल के आए 5 घंटे का सफ़र तय करके यहाँ पर पहुँचे। तो ये आप देख सकते हैं मेरे पीछे व्यू, और ये है पीछे रेवड़ी का ग्राउंड आप देख सकते हैं, और ये है पीछे रेवड़ी हट आप देख सकते हैं। तो इंशाल्लाह मज़ीद आपको वीडियो भी दिखाएंगे, पिक भी दिखाएंगे। अल्लाह हाफ़िज़, गुड बाय।